उधर जाएगा। देखो खेल रहा है, देख वो तुम फिक्र मत कर। वो तोता अगर काटेगा ना, तोते का काटना होगा कितना वो होता है और ज्यादा काटा है कभी तेरे को किसी तोते को? ये ना, ये अभी बच्चा है, अभी तक इसने मेरे को भी नहीं काटा। देख देख उसकी उंगली ना सोच रहा है खाने की है, देखा है ना? देख सोच रहा है इसकी उंगली ना खाने की है, देख। अगर वो काटेगा ना तो ऐसे भी पकड़ेगा। पेट में पकड़ेगा, एक मिनट डाल दे अंदर। पेट में इसके पकड़ लेगा पापा। पेट में इसका तो नाश हो जाएगा। ककड़ी ककड़ी ककड़ी। अरे सुन रहा, देख तो ले, ये तो सुस्ती हो गई। पहले भी किसी ने टेढ़ा मार दिया। देख तो ले, उसका हाथ वो खा रहा है सोच के। दीदी 300 रुपए दे दिया आपने? हाँ तुम्हारे अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया वो बात उनके पीछे। अरे यार तू एक बात बोल, हमारे चॉकलेट में कोई मदद मांगने आता है। अरे तुम आप लोग तो चॉकलेट में मदद करना है ना, तब कोई कितने करेगा तो वो भी देख लेना। उनके दो जवान लड़के होते हैं, वो हमने 3000 मांग रहे हैं। ये वीडियो में रिकॉर्ड हो रहा है। फोन तो रिकॉर्ड होता है, उनका फर्क पड़ता है। ये इतना पहले साल के पहले दिन में इतना कंप्लेंट कर रहे हैं। आज तो इशू है, कल तो बात तो इशू की नहीं है। अच्छा कल बात करिए, कल बात। समझ गए? उसको भी हाँ बोलती, वो आई तो कल से मना किया था, कल से की बात है कि भैया हम जाएंगे नहीं। जब उस दिन हमने उसको बोला चलने के लिए, मैंने कुछ फोन किया था, कल नहीं जाऊंगी। हम लोग दवाई मंगा ले, तो दवाई भी नहीं मंगाएगी, हम नहीं मंगाएंगे। उनको लगता है कि हम फालतू हैं या हम हमारे पास टाइम, हमारा बच्चा नहीं है, हम जाते हैं 3 घंटे में खराब होते हैं। फिर मेरे को आगे मेरे को रात को खाना बनाना पड़ता है। मैं क्या बोल रहा हूँ, मेरा जो प्रोजेक्ट का पेपर है उसके लिए मेरे को एक में 3000 बोला, एक में 2500 बोला। उससे कम मैंने हर दुकान में हर किसी से पूछ लिया। तुम 2500-3000 रुपए से समझ नहीं रहे, कोई भी नहीं करने को तैयार। इसकी हैंडराइटिंग इतनी अच्छी तसल्ली से वो दूसरे पर करके तो देते मैं हैं। बोल रही हूँ आपने नहीं करा उसके लिए, लेकिन हमने ऐसे पैसों गिफ्ट भी दिला दिया उसको, उसका रिचार्ज भी करा दिया, उसे घुमा के भी ले आए, उसका जॉब का भी सारा करके दिया आपने। ऐसा भी हम भी जाते हैं, ऐसा उसके लिए ऐसा करते होते। तो कोई बात नहीं, सुन वैसे ऐसा है, मैंने ये नहीं बोला कि मैं काम छोड़ के जाऊँ। मैंने ये बोला कि 4-5 बजे देख लिया, अगर तो फ्री हो गया तो हम चल लेंगे, कोई बात नहीं। और वो मेडिसिन कर लेंगे यार। और दूसरी बात सुन, मेरी बात सुन, ऐसा है ये जो इसकी जो दवाई है ना असली में काम करती है। अब ये कैसे सिम्टोमेटिक है, ये सिम्टोमेटिक है मुझे नहीं मालूम। तो अगर ये अपने फादर से ऐसे पुड़िया वाली स्पेसिफिक कोई थायराइड की मेडिसिन लेके आएगा तो आई स्ट्रांगली रिकमेंड कि तुम्हें खाना चाहिए, ठीक है ना? देख अगर तू ऐसे नॉर्मल एलोपैथी खाएगी तो जिंदगी भर इसी में रह जाएगी, ये तो पक्की बात है। हाँ ये मेरे पैर दिख रहे हैं। उनका काम नहीं हो रहा था, मेरे को ये नहीं देखता कि भैया इसको परेशानी हो रही है या इसको मूड स्विंग्स हो रहे हैं, तो उसके साथ कॉम्प्रोमाइज करे। कोई नहीं करता कॉम्प्रोमाइज, सबको घर का काम चाहिए। ओ माय गॉड। मैं तो कभी कौन से करती हूँ, मैं नहीं खाती खाना, तो वो नहीं बनाती है, बता आपको। कोई मेरे को सोचता है, कोई मेरे को